रेल बजट एंड बोट्स। बोट्स माने हिंदी में कश्तियाँ। दर्शकों, जो मैं पहले आपको एक फ़ोटो दिखाता हूँ, तब इस वीडियो की एक भूमिका बंधेगी। ये फ़ोटो देखते हैं। ये एक इंसान दो प्लेटफॉर्म्स के बीच में मुंबई में एक कश्ती चला रहा है, ट्रेन ट्रैक के ऊपर। ठीक है जी। अब मुद्दा ऐसा है कि हम जानते ही हैं कि पता नहीं कितने करोड़ों साल से हैं बारिश हो रही है मुंबई में, वही जून जुलाई अगस्त के महीनों में। लेकिन आप शायद ये नहीं जानते होंगे कि 2018 में भारत का रेल बजट 1.5 लाख करोड़, हाँ जी, 1.5 लाख करोड़ रुपए था। तो मैंने सोचा, भाई मेरी तो रेल मंत्री से गुफ्तगू चलती रहती है वीडियोस के अंतर्गत, हैं आप लोग शेयर करते ही रहते हो। तो मैंने सोचा रेल मंत्री को एक सुझाव दे दूं। सर, अगले साल ना थोड़े से पैसे, ये जो बारिश आ जाती ना हर साल, जो हमें पता है कि जून जुलाई और अगस्त के महीने में आती है, और हर साल ट्रेन ट्रैक्स फ्लड हो जाते हैं, हर साल मुंबई की लाइफलाइन रुक जाती है, स्लो हो जाती है, उसके लिए ना सर थोड़ा सा बजट रख लेना। ट्रेन्स के साथ साथ ना कश्तियां भी ले लेना है, ताकि अगले साल प्रॉब्लम ना आए। मैंने सोचा 2018 में ऐसी बातें बोलनी शुरू करूंगा तो जिस तरह बाकी सारे वादे 2022 के किए जा रहे हैं, चलो शायद 2022 तक कश्तियां भी आ जाएं। कितनी सरकारें आईं और कितनी सरकारें गईं, कितने रेल मंत्री आए और कितने रेल मंत्री गए, लेकिन जो आम इंसान है ना, उनको लटकता हुआ छोड़ देती है सरकार। ऐसे लटक जाओ, बारिश आ रही है, लटकते रहो, तो क्या हो गया, थोड़े से टपक जाएंगे, क्या फर्क पड़ता है। 130 करोड़ की जनता है भारत की, क्या फर्क पड़ता है। तो रेल मंत्री जी, कोई बात नहीं, हम अपनी जिंदगी जोखिम में डाल के रेल का सफर करते रहेंगे। अगले साल भी जून जुलाई अगस्त में जब मॉनसून आएगा, उसके अगले साल भी जून जुलाई अगस्त में जब मॉनसून आएगा। शायद कहीं ना कहीं दर्शकों को अगर ये बात समझ में आएगी तो वो इस YouTube लिंक, जो YouTube चैनल आम प्रेस टीवी पर है, उसको कॉपी करेंगे और अपने सारे सोशल मीडिया चैनल्स पे घुमाना शुरू कर देंगे। शायद किसी रेल मंत्री को तो शर्म आ जाएगी कि अगले साल से पहले कुछ कर लो। नमस्ते, मैं 5 फुट 6 इंच रॉबिन हुड, आम प्रेस। जय जन।